बारिश से बचाने के लिए मैं फ़ोन को अपने दुपट्टे के अंदर रख रही हूँ। ये मोह मोह के धागे तेरी उंगलियों से जा उलझे, कोई टोह टोह ना लागे, किस तरह बिरहा ये सुलझे। है रोम रोम एक तारा, है रोम रोम एक तारा, जो बादलों से है उलझे। ये मोह मोह के धागे तेरी उंगलियों से जा उलझे, कोई टोह टोह ना लागे, किस तरह गिरहा ये सुलझे। फ़ोन की जान जोखिम में डाल के भी मैंने वीडियो बनाई है।